वेलकम बैक गाइस। मॉर्निंग गिल दे किचन च थोड़ा सारिਆਂ ਦਾ स्वागत है। तो जी ऑलरेडी काफ़ी देर हो गई है और कुलदीप गिल बड़े काले पे ने रोटी खाने वास्ते। सो उन्होंने वास्ते बनाया जा रहा है। मैं ये बड़ा भांडा यूज़ कर रही हूँ क्योंकि क्वाइट अ लॉट 5 पाउंड चिकन है। सो ये मेरी बेस्ट कुकिंग पैन हैगा जिहदे च मैं कुक करदी हाँ। होर की चाहिए होर चाहिए हैगा जी फ्रिज चो कढ़ लिए टमाटर लसन अदरक जो चाहिए। लेकिन फिलहाल सानू चाहिए ऑलिव ऑयल क्योंकि सब तो पहला असीं बना रहे हैं तंदूरी चिकन टिक्का। सो चिकन टिक्का जिहड़ा कि तुसीं बाहर खाने हो बाजार च खाने हो जिवें पीसिस मिलते हैं है ना। तो उहदे लई असीं पैन च पावांगे ऑलिव ऑयल। ऑफ कोर्स इट्स लाइक अ शैलो फ्राई। सो इन्ना क पाना अबाउट 3 कड़छियाँ या 2 कड़छियाँ कह लो। तो क्योंकि चौड़ा जहा भांडा इस करके थोड़ा जहा ऑयल ज़्यादा पाया जाता है। और मैं लवांगी इहदे वास्ते जीरा एंड अजवाइन। किधर है फैमिली? या राइट है। सो जी जीरा और अजवाइन की लोड़ पेगी इहदे च थोड़ी जी। छाला बड़िया मारेगा है। सो कुछ कवर करने वास्ते सो अबाउट जीरा तो पता ही है ऑफ कोर्स जीरा की होंदा। a little bit of अजवाइन मैं थोड़ी लेट पावांगी। कई लोग आई नो एक्चुअली रेसिपी ना सब दी अपना अपना एक तरीका होंदा बनाने का। कई लोग अदरक पसंद करते हैं कच्चा, कई लोग नहीं पसंद करते। कई लोग मिर्चा ज़्यादा बारीक पाने पसंद करते हैं, कोई पूरे पाते। मैं पूरियां पानी ताकि मेरे बच्चे कट सकन। जो खाएंगे नहीं तो फायदा की कुकिंग का, राइट। सो इस करके अपनी अपनी प्रेफरेंस है। कई लोग कहते हैं जीरा पहला क्यों नहीं पाया, अजवाइन पहला क्यों नहीं पाई, बाद च नहीं पाई। सो इट्स टोटली अप टू यू। कुकिंग इज़ ऑल अबाउट योर सेल्फ कि किसी तो इंस्पिरेशन लो और अपने तरीके नाल उन्होंने बनाओ। ओके और चाहिए कड़छी। ऑलराइट बहुत गर्म हो रहा है और हुण इहदे च जाएंगे चिकन टिक्का जिहड़ा साडा स्टार सीगा, राइट। बहुत गर्म इन्हूं अपने वाल कर लवां ताकि मैं देख जावां कि मैं फ्रेम च हैगी कि नहीं। और इहदा चिमटा come on baby। बस आराम नाल प्यार नाल चिकन पीसेस छड्डी जाने हैं तुसीं। You know what? Best way क्या है तो पकड़ो और उल्टाओ। Everything here is fresh. So make sure wash your hands. क्योंकि जेड़े कलर तो असीं बचना चाह रहे हैं अगर वापस हाथ लग गया तो की फायदा। आई विश आप नज़र आ रहे हैं क्लियरली कुछ और वास्ते
और मसाला घट या ज़्यादा पाना होवे तो कंप्लीटली तुहाडे ते है। अगर तुम ज़्यादा स्पाइसी खाने हो तो जो मसाले के पैकेट आते हैं तंदूरी मसाला उन्होंने घट पा लो। So make sure each and every piece is getting enough heat. So arrange it properly. जी मैनू इस भांडे का बड़ा फायदा हो जाता है। ये थैंक्स गिविंग ते बाय की हुई डिश है मेरी। और एक तो 2 चूल्हे इकट्ठे चल रहे होंगे तो वो छेती पकदा समान और एक हीट है जी प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। अबाउट ओनली 10 मिनट्स गाइस। दूसरी साइड मीन टाइम असी की करते हैं। ये तो हो गया चिकन टिक्का और दूसरे लिए असी बनावांगे कड़ाही चिकन टिक्का मसाला ताकि वो तुसी रोटी नाल और थोड़ा जिहा ग्रेवी टाइप का होवे। तो मैं वो मसाले कट रही सी। अदरक जूलियन किया होया और लसन जूलियन किया होया। उस कढ़ाई जी होंगी उस खड़ा खड़ा सारा समान होंगे। सो ये हुण लसन की वारी है। लसन पहला इदा फेर लिता जाए फिर उस तो बाद उन्होंने चॉप कर लिता जाए। लसन हो गया उन्होंने भांडे कर लिता जाए। और वॉश योर हैंड्स के अपने हाथ ना कट लवो और इनू बस एक बार फिर पलटांगे 2 बार करांगे एंड रेडी। मीन टाइम इस असी पा लेने जो चिकन कढ़ाई का जो समान है कोर्स अनियन और क्योंकि ये हम मीट में टच होया तो एक कंटेजियस हो जाएगा। डिश में रख देता जाए ताकि ये कड़छी कच्चे मीट की कड़छी वापस बिच ना लगाई है किसी होर जगह पे। और जब तक ये पक रहा है असी तैयारी कर लेने चिकन टिक्का तो पक रहा जब तक तो असी कढ़ाई चिकन टिक्का की तैयारी कर लेने। बड़ा सिंपल है वो क्योंकि सारे मसाले तो ऑलरेडी ये पे हुए हैं। सो बेसिकली यह फ्रैश इंग्रेडिएंट्स चाहिए थानू प्याज तो मिर्चा तो लसन तो अदरक। हालांकि लसन अदरक पाया हुआ लेकिन वो जो कढ़ाई जो होंगे कढ़ाई का मतलब है कि हर चीज़ खड़ी खड़ी। सो वो वास्ते सानू लिटरली जूलियन किया हुआ अदरक तो मिर्चा जिदा मैं क्या कि हरी मिर्च मैं साथ ही पावांगी ताकि मेरे बच्चे खा सकन। सो जो उन्होंने मिर्च कढ़नी हो तो कढ़ सकते हैं। तो जी असी ऑलमोस्ट 1 घंटे पहले शुरू कर दी कुकिंग क्योंकि कुलदीप के तो वेट नहीं हो रहा सी। और टमेटोज लेट्स वॉश देम अनियन और हम इन्हें आगे बारी हिलान दी तो लेट्स डू सम हिलाओ। बहुत प्यारा कलर है बहुत ही प्यारा जस्ट अमेजिंग। और अपने जूसिस के ही पक जाता है जो अभी सारे पाए से ना उन्होंने ही ने पक जाना सारे ने। मैं कोशिश करूँगी इन्हें सेंटर करना क्योंकि सेंटर के हीट ज़्यादा। चलो जी कढ़ाई वास्ते साडा हो गया वो गर्म तो कर लिता जाए।
प्याज आजकल बड़े ख़राब आ रहे हैं, पता नहीं क्यों। नॉट गुड लुकिंग प्याज। ये ना सब मैं थले सुट रही हूँ, थले मेरे को ट्रैश कहना है। तो बस आप पसंद करना, प्याज में बड़ा बड़ा कटना है और दिख रहा है कि नहीं? बस इन्ना कि चाहिए, ये थोड़ा खाने वास्ते फूल दे। ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਇਹ ਪਿਆਜ਼ ਦੂਜੇ ਪਤੀਲੇ 'ਚ। ਉਹਦੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ। I'm looking good। ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਪੱਖਾ ਚਲਾਨੀ ਆ। ਕੁਲਦੀਪ ਦੇਖੋ ਪੱਖੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਟੂ ਡਿਸਟਰਬ ਕਰਦੀ ਹੈ। हाँ ओके ओके व्यू बंद हो रहा है, लेकिन स्मेल फूड की स्मेल नाल का महक रहा है। हाँ जी हाँ जी ओके। प्रॉब्लम है कि मैं हम थैंक यू किस तरह करा, क्योंकि कुकिंग ऐसी चीज़ है कि वो तो बना भी दो डिशा रही हैं। गाइस दसो पसंद समझ आ रही है मैं की कह रही हूँ डिश का? ओके आई एम चेकिंग द फेसबुक नाउ। इट्स परफेक्ट नहीं हो सकता, नॉट यम्मी माय गॉड। सब्जी बहुत अच्छा टर्न आउट है। 5 मिनट कुलदीप तुझसा लै जाएगा अपना चिकन टिक्का। मैं क्या ना 5-10 मिनट पकने वाली डिश है, तो 5 मिनट और। चलो जी मनु जी मोनू जी सत श्री अकाल, की हाल है? हाँ जी मैडम बड़ा लोगों मैं भी आ रहा। चलो देखते हैं कि USA से कदों पहुँचते हो। डायरेक्ट रामबिलास डिश शेफ, ओ यस। सूफी जी कहना हेलो मोनी जी, हेलो जी। कुलदीप गिल इज वाचिंग। कुलदीप गिल व्हाई डोंट यू जॉइन मी इन द किचन? और दसना रेसिपी ट्राई करके दसना गाइस किस तरह लग रही है। शक्ल तो बहुत अच्छी लग रही है, मैनू तो अच्छी लग रही है, ऑफ कोर्स थानू किस तरह लग रही है वो जरूर दसना। और मोनू जी ऑल द वे फ्रॉम इंडिया खन्ना, और डायरेक्ट जी ऑफ कोर्स वर्जीनिया। सूफी जी मैंने थोड़ा नहीं पता कितों दी हो। और कुलदीप गिल ऑफ कोर्स फ्रॉम माय हाउस। 9 लोग तो बात कर रहे हैं पर कमेंट नहीं आया कि समझ आ रही है गाइस। सानू कभी तो पंजाबी बोल दी हैं, वो तो जी कड़कड़ की इन्नी साउंड हैगी, पता नहीं मेरी आवाज़ क्लीयर आ रही है कि नहीं। ओके बैक टू किचन। सो जो चिकन ऑयल छड़ना शुरू कर दे यानी कि उदों और रेडी है। एनी डिश जो आप तड़का लगाने तो वो जो ऑयल छड़न लग पैंदी है तो उदों वो रेडी है, मतलब कि मसाला पक गया वह। हाँ जी अच्छा सुनो जी प्याज जाएंगे ये साइड से, क्योंकि मैं कढ़ाई ही बनानी है नाल। और जिन्हें लगा कि मैं कुकिंग नहीं करती, सीरियसली मैं कुकिंग करती हूँ। और आई कट माई इंग्रेडिएंट बाय माई सेल्फ, मैं सारा कुछ आप ही करती हूँ। कुलदीप जी बड़े लकी ने कि उन्होंने इंग्रेडिएंट्स कट्टे कटाए मिल जाते हैं। तो में पक रहा असं इन्हों भी बस खड़े खड़े रखना है, ज़्यादा नहीं पकाना इन्हों, क्योंकि असं ये ही रखना इन्हों।
टमैटोस में भी रफली चॉप जा कर लिया जाए। वैसे जो एको जो इंग्रीडियंट कटे जिमें प्याज मैं जूलियन टाइप कटिया तो डाइस नहीं कटने, तो लसन भी अदरक भी है तो उन्होंने भी जूलियन कटिया, तो यदी भी बारी वही आएगी। और अगर ये ज़्यादा सॉफ्ट है, कई बार टमेटो एक और ट्रिक दसा जी, टिप कह सकते हैं किचन की, कि अगर बहुत सॉफ्ट हो टमेटो कट्टन च मुश्किल आती है तो उन्होंने पुट्ठा कर लो उन्होंने। मेक श्योर टू रिमूव द कोर। कुछ भी फ्राई छाना होंगे पक्का देखना किन्ने के साउंड आ रही। Is it too disturbing? देखने आप कौन कौन ज्वाइन कर गए। पूनम तिलोटी वॉचिंग, नरेंद्र शाह जी कहते लकी, वाओ सुपर। नरेंद्र शाह लकी उन्होंने नाम है जी। परमजीत हंस जी सत श्री अकाल भाजी, की हाल है। देखो कुकिंग किस तरह कर रहे हैं, तंदूरी चिकन का मज़ा लो अपने घर से बैठे बैठे। एक साइड पे और अदर साइड पे मैं पाऊंगी प्याज, क्योंकि वो जूसेस नहीं प्याज होना से पक जाए। हाँ जी, अरे तो ताज़ी तक रही है चिकन टिक्का। स्नैक ना खाने जो शाम में लोग चाह पीते हैं वो वास्ते। चलो जी इन वास्ते पकाने आया दूसरे दिन। ये जगह टून स्नैक वास्ते है, ये जगह चिकन कढ़ाई जरा बनेगा। प्याज जो कि मेरा गैस इस पास खड़ी है ज़्यादा, तो मैं प्याज सारे नजर लावांगी प्लस तुम देख सकते हो। ओह माय गॉड क्या स्मेल आ रही है यार। अगर पार्टी हो तो दिस इज द बेस्ट वे टू कुक। तो देखो थोड़ा सॉल्ट एंड पेपर चेक करोगे तरह से। ओके टाइम फॉर सम मिर्चा, जिदा मैं क्या कि मैं सब्जियां मिर्चा यूज़ कर दी ताकि मेरे बच्चे ने जड़े तो एक बच्चा रहेगा घर से, एक तो कॉलेज चला गया। Please can you come and try some pieces?
करेंगे। ओके, पक्का बहुत डिस्टर्ब कर रहा है तुझे। खा के देखो इधर आके। मैं सोच रही थी कसूरी मेथी ऐड करना। कसूरी मेथी, कसूरी मेथी कैसा आइडिया? हाँ, चिकन तो टोटली डालना है। मैं चेक भी करा कौन कौन सी बोल रहे हैं, मैंने मैसेज भी देखे। लो जी, ऐसी कसूरी मेथी यूज़ कर रहे हैं और मैं थोड़ा गर्म कोटे यूज़ कर रही हूँ। तो कसूरी मेथी यूज़ करना चाहिए, बहुत स्वाद आ जाता है यूज़ करके। कसूरी मेथी जी ड्राई कसूरी मेथी मिलती है वो पा रही है, थोड़ी जी अरोमा जी किलर होंगी चंदा डालें पाना पुलिस। Alright, let me just stir once क्योंकि तवा गैस बहुत ज़्यादा हाई है। Now let me ज़रा भुनना, पूरी पूरी ज़रा चख के बसनी है खाना। Alright, then salt of उसको पाके मैं थोड़ा सा और ऐड करा, वैसे बिल ज़्यादा नहीं कि कट होएगा। Tomatoes going in, the juice और इस कट में it is different. अगर इसे शिमला मिर्च हो गए तो क्या बात, पता नहीं मिला कैसे कि नहीं शिमला मिर्च ग्रोसरी स्टोर को सारा कुछ मिक्स कर देता जावे जड़े। तो हॉट के इलाज क्या किया जाए। क्योंकि सारा मसाला जूस और सूख गया तो पानी है जो खावा मारता है। लो जी, साड़ी कढ़ाई चिकन भी ऑलमोस्ट रेडी है। चिकन टिक्का मसाला, कढ़ाई चिकन टिक्का मसाला।
पावांगी थोड़ा सा पानी, अबाउट हाफ कप के करीब, ताकि थोड़ी जी ग्रेवी टाइप हो जाए, ताकि रोटी ना खादा जाए। कसूरी मेथी नाल का कलर ही अलग हो गया और बड़ा ही प्यारा लग रहा है गाइस। मैं पिछला गैस कर देंगे बंद, सिर्फ आगे वाले से वाला गैस, टू मच हीट हैंडल नहीं हो पा रही। मैसेज पाना कि तुम की लिखा है, पढ़ लेता जाए जरा। मरियम क्या हाल है? शुक्र है तुम नजर आई हो, मुलाकात भी कर लो, बहुत टाइम हो गया तुमसे मिले हुए। सुखबीर सत श्री अकाल, की हाल है? सदना जैन जी कैसे हो? आप तो वेजिटेरियन हो, लेकिन ऐसे आप पनीर भी बना सकते हो या आलू पका सकते हो। तनवीर काजमी जी वॉचिंग। कोई क्वेश्चन नहीं होगा मेरे वास्ते? सुरजीत मलिक जी वॉचिंग, व्हाट्सअप सुरजीत मलिक। पब्लिक और जी वॉचिंग, की हाल है बबली? नाज इज वॉचिंग, वाओ हालत जागी हुई है कुड़िए। संदीप वॉच कर रही है। Oh God, this smell is so good. इन्हों तुसी खाओ तवा रोटी के नाल। साधना जैन जी, आई ईट चिकन नाउ। ओह वाओ, ये कैसे चमत्कार हुआ साधना जी? तो चलो ये रेसिपी ट्राई करना, बताना मोनी गिल्स की किचन में कैसा लगा आपको पंजाबी तड़का। हिना कौर जी कहते हैं यम, थैंक यू जी। परमजीत हंसी कहते हैं वाह क्या बात है, आई एम वेजी। ओह यस, हंस फैमिली की सारी फैमिली वेजिटेरियन है। कोई नहीं पाते, तुम भी आलू नाल काम चलाओ। आलू बना सकते दही। So this is almost done. I'm going to put some pani to make some gravy. Just a little bit, not too much. About आधा कप। Now, हमारा चिकन पूरा रेडी है, पूरा ऑयल इन्हें छड़ दिता। मैं किधर खावा, ऑयल नजर आ रहा है देखो। बस असी पानी पकावे और उस बाद ये रेडी है। और बस इन्नी की ग्रेवी रखनी है जी कि रोटी जी खानी आप या राइस खाने या रोटी खानी है तो वो ये बड़ी बस ये इस तरह की तरी होनी चाहिए है इदा की। लो जी मेरा तो हो गया चिकन डन। ये पाओ गार्निश करके धनिया और रेडी। बस ये वेट कर रही है ऑयल आ जाए। ऑयल आना शुरू हो गया उसे। शशि जी क्या हाल है? जोबन पारस इज वाचिंग, क्या हाल है जोबू? बलविंदर सिंह जी वाचिंग, क्या हाल है भाजी? आ जाओ तुम चिकन खुआइए, हेल्थी चिकन फ्रॉम मोनी गर्ल्स किचन। मैं सीरियस कह रही हूँ, क्वांटिटी इनफ हैगी है। जे कहने तो मैं आ जानी है चिकन चक के। की मिस करता सादा जी कहते आई नीड मोर प्रोटीन। यस ऑफ कोर्स। है ना कौर जी कहते ऑल राउंडर मोनी दीदी थैंक यू। जो तुम मॉम बन जाते हो ना तो ऑल राउंडर अपने आप ही बन जाते हैं। बच्चे बना देंगे, परिवार बना देना तुम ऑल राउंडर।
बाय द वे सिमर बहुत अच्छा खाना बनाती है। सिमरन तेरे हाथ का कभी खाता नहीं हनी? तो पानी हाँ जी स्कूल बंद नो स्कूल टुमारो ये चलो जरा कॉल मेरे भरा नूं लो जी पानी ने घ्यो छड़ दिता है तो यह रेडी है पूरा। हाँ जी लिखे मैंने सो दिस इज डन सो इंजॉय गाइज और हैव फन अपने घर दे विच इस तरह कुकिंग ट्राई करते रहो और देयर इज नो राइट वे टू कुक अपने दिल नाल कुकिंग करोगे तो अच्छा ही पकेगा अगर कोई चीज़ कच्ची पक्की घट रहे तो नेक्स्ट टाइम ट्राई अगेन प्रैक्टिस मेक परफेक्ट है ना तो वही हिसाब है प्रैक्टिस है तो परफेक्ट बनाती है और अगर कोई तुहानू कहता है कि तुसीं नहीं अच्छा बना रहे या तुसीं आ नहीं कर रहे वो नहीं कर रहे तो डोंट लिसन टू एनीबॉडी जस्ट डू व्हाटएवर राइट फॉर योर फैमिली और अपने आप बिजी रखो खाणियां दे विच फैमिली दे विच गल्लां बातां दे विच फेसबुक दे उत्ते और ये मेरे ख्याल नाल न्यू ईयर की मेरे ख्याल पहली डिश सी राइट नवे साल की सो इंजॉय करो और दसना कि किस तरह लगी रेसिपी मैं तो मेथी की स्मैल ऐसी जबरदस्त आ रही है मैं पूरे कपड़ियां दे विच घर ते जिन्ने कपड़े ने उन्हां दे विच चिकन टिक्का मसाला भी स्मैल आएगी सो लो जी गाइस जाते जाने कोई मैसेज फिर पढ़ लवा और उस बाद गुड बाय लेनी है तुहाडे तो सुरजीत मलिक कहते हैं फीलिंग हंगरी आ जा फीलिंग हंगरी है तो वर्जीनिया च ही है। सैफ जी कहते हैं सो नाइस थैंक यू सैफ जी। जस्सी कौर जी कहते हैं हैविंग बिग पार्टी नहीं यार बिग पार्टी नहीं असी मीट ही करा और दो डिशा बनानियां सी ताकि मैंने दोबारा कुकिंग ना करनी पवे then you should must visit Australia but ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਂਗੂ अच्छा नहीं बनाਉਂਦੀ नो प्रॉब्लम जिदा मैं क्या कि यू डोंट हैव टू परफेक्ट दिल ना कोई चीज़ बनाओगे तो दिल ना खाओगे तो अच्छी लगेगी। हनी ने लिखा बाय द वे सो कभी फुल ऑन वॉइस उच्ची करके मेरा फेसबुक सुन रहे हैं और जरा कि मेरे इतने आवाज़ आ रही है शायद प्रॉब्लम भी आ रही हो सो मोनी गिल वालों सत श्री अकाल रब रखा और इंजॉय योर डिनर और हुण इस वक्त असी इजाज़त लेने ताकि असी मज़ा ले सकिए और तुहानू इहदा टेस्ट दस सकिए सो गुड बाय सत श्री अकाल रब रखा लव यू ऑल।